नमस्कार परभणी न्यूज मध्ये आपलं स्वागत करतो मी दिलीप बनकर पाहूया आजच्या ठळक घडामोडी फुटबॉल लीग बक्षीस वितरण संपन्न दिनांक एक मे दो हजार चोवीस रोजी हिडन पार्क फंक्शन हॉल रोड येथे परभणी ब्ल्यू कप फुटबॉल लीग बक्षीस वितरण कार्यक्रम घेण्यात आला ब्ल्यू कप फुटबॉल लीग ऑफ इंडिया फुटबॉल फेडरेशन वेस्टर्न इंडिया फुटबॉल असोसिएशन महाराष्ट्र अंतर्गत घेण्यात आली या लीगमध्ये एकूण पस्तीस संघाने भाग घेतला होता हे फुटबॉल लीग स्पर्धा दहा वर्षे बारा वर्षे व चौदा वर्षे मुले व चौदा वर्षाची मुली यांनी भाग घेतला होता या फुटबॉल लीगमध्ये एकूण एकशे वीस सामने घेण्यात आले परभणी ब्ल्यू कप फुटबॉल लीगमध्ये दहा वर्षाच्या वयोगटात परभणी एस सीने प्रथम क्रमांक पटकावला तर ज्योतिर्गमया स्कूलने द्वितीय क्रमांक तर तृतीय क्रमांक मॉडेल युनायटेड एफ सीला मिळाला तसेच बारा वर्षाच्या वयोगटात प्रथम क्रमांक परभणी युनायटेड द्वितीय क्रमांक गालिब एफ सी आणि तृतीय क्रमांक पाडेला एफ सीला मिळाला तसेच चौदा वर्षाच्या वयोगटात प्रथम पारितोषिक परभणी एफ सी द्वितीय पारितोषिक आर आर सी पूर्णा आणि तृतीय पारितोषिक मॉडेल एफ सीला मिळाली या बक्षीस वितरण कार्यक्रमात प्रमुख पाहुणे म्हणून गुलाब गुलाम मोहम्मद मिठ्ठू केयू तांदळे मुख्याध्यापक सुमताई गव्हाणे विजयकुमार तिवारी ॲडव्होकेट ॲडव्होकेट वशिम खान नसीर अहमद खान फहाद खान सय्यद अकबर आणि रहीमसर मॅडम उपस्थित होते ज्यांच्या हस्ते बक्षीस वितरण कार्यक्रम संपन्न झाले परभणी ब्ल्यू कप्स फुटबॉल लीगचे आयोजक ग्लोब ग्लोबल अॅकॅडमी वतीने करण्यात आले होते या स्पर्धेला यशस्वी करण्यासाठी ग्लोब्स अकॅडमीचे अध्यक्ष सय्यद खाजा व सचिव शकील यांनी परिश्रम घेतले ओके okay. उसी तरह यहां पर मौजूद है हमारे और एक गेस्ट जो हमारे इन्विटेशन पर आए के यू तांदे सर सुभमताई गवने के गवने हाई स्कूल के प्रिंसिपल वो यहां पर मौजूद है जोरदार क्लैप कीजिए आप लोग आपने कदम विलो अलग-अलग छात्रों तो के फुटबॉल के तकरीबन 120 मैचेस में आपने हिस्सा लिया इसमें दस साल से लेके चौदह साल के पूरे तलबाओं ने अलग अलग स्कूलों के पढ़ने वाले बच्चों ने इसमें हिस्सा लिया ये काबिल मुबारकबाद आज इस प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम के अंदर यहाँ मौजूद सुबनताई कमाना है हाई स्कूल के हेड मास्टर सर हमारे दोस्त जनाब एडवोकेट वसीम साहब फंक्शन हॉल के मालिक अकबर सर, तांगे सर। तांगे और तानते सर, सर और इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करने वाले हमारे दोस्त जनाब शकील सर प्यारे बच्चों जहाँ आप स्कूल में पढ़ते हैं वहीं पढ़ने के साथ साथ आपके फिजिकल आपके जिस्मानी तंदुरुस्ती के लिए खेल की भी बहुत अहमियत है और जहाँ आप खेल खेलते हैं तो उसके अंदर एक स्पोर्ट्स में स्प्रीट पैदा करने की कोशिश होती है कि जो है आज के बाद ही चीज़ तय आदमी हार अगर उसको पता नहीं तो उसको जीत का भी कोई एहसास है, और इसी तरह जहां की आज है मेरी में वो इसलिए कि इस मोबाइल के दौर में जो है आदमी ने वो तमाम चीजें छोड़ दी है जिससे कि जो तो है वो अपनी तरफ तरक्की कर सकता आज छोटे छोटे बच्चों के पास भी मोबाइल है और मोबाइल के वजह से एक तो वो तालीम में भी जो है उसकी दिलचस्पी खत्म हो गई और दीगर एक्टिविटीज में भी जो है एक्टिविटीज उसकी एक्टिविटीज़ दिलचस्पी उसकी खत्म हो गई मैं शकील सर को इसलिए मुबारकबाद दूंगा कि आपने इन बच्चों को मोबाइल की तरफ से खेल की तरफ राजित किया मुसीबतों में बीमारी की वजह से वो हो गए लेकिन फिर चाउस एक बेहतर बेहतरीन स्पोर्ट्समैन की हैसियत से वो परवानी के अंदर पहचाने का सियासी लेवल पर सामाजिक लेवल पर लोगों के मसाइल को हल करने के लिए वो हमेशा आगे आगे रहते थे आपको भी ऐसे ही स्पोर्ट्समैन बनना है कि जहां आप जो है जीत के साथ साथ हार को भी पचा सको आप जो है ए अपने अंदर ऐसी स्पीड पैदा करें कि जिसकी वजह से आपके अंदर एक स्पोर्ट्समैन की हैसियत से आप पहचाने जाए और एक समाजी और हैसियत से भी आप पहचाने जाए मैं इस मौके पर के लिए दुआ मफरत ही करूँगा कि अल्लाह ताला उनको जो है जन्नत में फरमाए और उनकी जो है मफरत ही कहते हुए आप तमाम कहूँगा कि अगर आपको तो फलू अल्लाह वहद का आता है तो आप तो है तो पढ़के जो है फलू अल्लाह वद का सूरा पढ़ के जो है परवानी ब्लू क्लब्स